भारत की एक चीज बिकने के लिए जाती थी दुनिया के बाजार में, वो थी ईंट। सबसे बेहतरीन क्वालिटी की ईंट भारत में ही बनती है, पतली सी एकदम, जिसकी उम्र 1000 साल तक है। आपने पुराने किले देखे हैं? शिवाजी महाराज के किले महाराष्ट्र में जाके देखिए, राणा प्रताप का किला आप देखिए, राजस्थान में जाके देखिए, चित्तौड़गढ़ में जितने पुराने किले हैं उसमें पतली पतली ईंट लगी हुई है ना, हजारों साल उसकी उम्र होती है। वो पतली ईंट हम बनाते थे। दुनिया के बहुत सारे देश हमसे ईंट खरीद के ले जाते थे। ईंट को ईंट से जोड़ने के लिए हमारे यहाँ चूना बनता था, और वो चूना दुनिया के देशों में हम बेचते। तो हमारी ईंट बेचते थे तो भी हमको सोना चांदी ही मिलता, चूना बेचते थे तो भी सोना चांदी ही मिलता, कपड़ा बेचते थे तो भी सोना चांदी मिलता, लोहा बेचते थे तो भी सोना चांदी मिलता।